अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान एक मशहूर आलम शख्सियत की पोस्ट है मेरे पास आज शुरू करती हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन्नबी यायुहल्लजीना मनुसल्लुअलेह वसल्लमु तस्लीमा अल्ला मोहम्मदिन वाल महमद वाजिलफ़रज हूँ अल्ला मोहम्मद वाल मोहम्मदन कम सल इब्राहिम इब्राहिम हमीदुमजीद बारिका मोहम्मदिन आलि महमदिन कमा बारक इब्राहिम हमीदुम मजीद जी हाँ ये शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है ये तो हर हिंदुस्तान पाकिस्तान का बच्चा बच्चा इनके लिए जानता है कि ये कैसे वली खुदा गुजरे हैं फिर भी चूँकि मैं अलिया कराम से मेरे दिल कोई ख़ास नस्बत है इसलिए मैं पेश करना चाह रही थी ये पोस्ट हज़रत सुल्तान हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती आपका सिलसिले नसब तेरा पुश्तों से जाके मौलाय हजरत अली कायनत सलाम और बीबी सैदा से मिल जाता है आप तरफ़ैन असनाशरी सादात में से हैं और हालात ज़िंदगी कुछ यूँ रहे अच्छे खाते पीते घर के बच्चे थे ये कि बचपन से नौमरी की तरफ़ जा रहे थे कि वालिद का इंतकाल हो गया अब ये उदास रहने लगे बच्चा तो ज़ाहिर बच्चा तो बच्चा ही होता है दस ग्यारह बारह साल की उम्र वालदा ने समझाया कि अगर ऐसे उदास रहोगे तो किस तरह से आगे बढ़ोगे वालदा का कहना माना और तालीम में दिलचस्पी लेने लगे कि अचानक वालदा भी दार फ़ानी को छोड़कर दारे दार बका की जानब चली गईं अब तरका तकसीम हुआ बहन भाइयों में तो इनके हिस्से में एक चक्की आई और एक बाग आया बरवाद उस वक्त ये पंद्रह साल के थे इन्होंने चक्की तो मुलाजिमीन के सिपुर्द की और ख़ुद बाघ की देखभाल करने लगे बाघ की देखभाल करते हुए एक दिन यूँ हुआ के बाग के सामने से एक कलंदर का गुज़र हुआ ये कलंदर बहुत मशहूर वली गुज़रे हैं हजरत इब्राहीम कंदोजी इन्होंने कंदोजी रमत ला को देखा तो बाप की जगह एक वो हुई दिल में और ये भाग के गए और जाके जनाब इब्राहिम कंदोजी को बाग में बुला लाए वो आए उन बैठे और इन्होंने ख़्लाइन ने रमत ला ने अंगूर तोड़कर उनका तबाक भर के उनकी खिदमत में दिया उन्होंने चंद दाने अंगूर के नोश फरमाए और उसके बाद अपनी सदरी में से एक खुश्क खली का टुकड़ा निकाला और ख्वाजा जी के मुंह में रखा और कहने लगे वो तेरी खातिर थी ये मेरी खातिर है यानी अंगूर जो खिलाए थे वो उन्होंने तवाज़ो की थी इन्होंने खुश्क खली का टुकड़ा रख के कहा कि ये मेरी तवाज़ो है बस वो खुश्क खली का टुकड़ा उन्होंने चबाकर जब अपने अंदर निगल लिया तो इनके दिल की दुनिया बदल गई कंदोजी रहमत अलैह चले गए और ख्वाजा जी के दिल की दुनिया बदल गए इन्होंने चक्की बेची बाग बेचा और हसूल इल्म के लिए चले गए मुल्कों मुल्कों घूमते रहे लातादाद मुल्कों में घूमे और सूल इल्म का इन्होंने वो अपना फ़रीज़ा पूरा किया इल्म की प्यास बुझाते हुए ये निशापुर में निशापुर के इलाक़े हारून एक जगह है हारून आबाद वहाँ पे पहुँचे पहुं। और वहाँ ख्वाजा उस्मान हारूनी अपने वक्त के बहुत बड़े वली के पास जाके बैत से शरफ़ याब हुए और वहाँ पे काफ़ी अरसे रहे काफ़ी बरस इस दौरान ख्वाजा जी को वो ले गए हज़रत उस्मान हारूनी रोज़ रसूल सल वसम पर जब आप पहुँचे तो आपकी आवाज़ लरज रही थी क़दमों में भी लर्जिश थी कि हज़रत उस्मान हारूनी ने कहा कि सलाम करो सैदलमरसलिन सम को जब ख्वाजा जी ने सलाम पेश किया तो क़ब्र मुबारक से जवाब आया जिसे वहाँ के तमाम लोगों ने सुना और आपने फ़रमाया सलाम के जवाब में आपने रसूल सल्ल वसम ने फरमाया वालेकुम वसलाम सुल्ताना हिंद अभी सुल्तान हिंद का ख़िताब कहीं से नहीं मिला था कि नबी करीम अलैहि वसल्लम की जानिब से जवाब मिल गया अब जब वापसी हुई तो फिर जनाब उस्मान हारूनी ने कहा जाओ और हिंद में के बुध कदे में दीन की शमा रोशन करो जब सुल्तान हिंद पहुँचे तो एक पहाड़ी सनसान पहाड़ी इलाके में पहाड़ी के पहाड़ी इलाक़ा नहीं बल्कि पहाड़ी के ऊपर एक छोटी सी पहाड़ी है उसके ऊपर आज भी वहीं पे है उनका मज़ार मुबारक पहाड़ी के ऊपर कयाम किया और उस पहाड़ी के कदमों में झील अनासागर सागर मौजूद थी मीठे पानी की झील अब वहाँ एक बुज़ुर्ग को देखकर लोग आने लगे और जौक दर जौक आपका हल्के अहबाब बढ़ने लगा ये चीज़ उस वक्त के राजा पृथ्वीराज को बहुत सख्त नखबार गुजरी और उसने अपने सिपाहियों से कहा कि इस फ़कीर से कहो ये यहाँ से चला जाए पहले तो हज़रत ख्वाजा जी ने मना किया कि मैं तुमसे कोई इलाक़ा नहीं रखता हूँ मुझे रहने दो यहीं लेकिन पृथ्वीराज चैन से नहीं बैठा उसने फिर तंग करना शुरू किया और अपने सिपाहियों से कहा कि इसको जाके निकाल दो इस कलंदर को यहाँ से सिपाही आए तो ख्वाजा जी ने कहा कि अच्छा मुझे एक कटोरा पानी ले लेने दो फिर मैं जाता हूँ हज़रत ख्वाजा जी उतरे झील में से एक कटोरा पानी भरा जैसे ही कटोरा पानी भरा वैसे ही पूरी झील खुश हो गई और सिपाहियों पर तो दहशतकारी हो गई वो उल्टे पैरों भाग खड़े हुए और जाके उन्होंने पृथ्वीराज को माजरा बताया तो पृथ्वीराज ने कहा कि अच्छा इनका कोई दूसरा इंतज़ाम करना पड़ेगा अब कैफियत ये थी कि आस्ताने पे हज़ारों आदमियों का खाना पकता था हज़ारों ख़ुदा की मखलूक का पकने लगा खाने लगे और उनकी मुरादें पूरी होने लगीं अब देखिए खुदा के के जो ये वली होते हैं ना किस आने वाले से किसी से नहीं पूछते हैं तुम्हारा नाम क्या है तुम्हारा शजर नसब क्या है तुम शिया हो कि तुम सुन्नी हो तुम बस वो सिर्फ़ दस्ते शफकत रखते हैं सर पे और साइल की मुराद पूरी हो जाती है परथम को ये चीज़ बहुत बुरी लगी और उसने देखा तो कह, कहलवाया कि इस फ़कीर से कहो कि खाना नहीं पकवाया करे लोगों की आदतें ख़राब होती हैं रया की मेरी हज़रत ख्वाजा जी ने कहलवाया कि जिस दिन खुदा मुझे देना बंद कर देगा उस दिन मैं खुदा के मखलूक का खाना भी बंद कर दूँगा अब राजा पृथ्वीराज कोई को दूसरी शरारत सूझी कि वो ख्वाजा जी को तंग करे लेकिन इससे पहले कि वो कोई शरारत करता अभी तीसरा ही दिन था इस बात को कि उसने कहलवाया था कि चावल पकने बंद हो जाएं के और हज़रत ख्वाजा जी ने अपने मुरीदीन से कह दिया था कि मैंने इसे ज़िंदा सलामत लश्कर के सिपुर्द कर दिया इस्लाम के लश्कर के सिपुर्द तीसरे दिन सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी उसने हमला किया और उसमें इस ये इसकी हजारहा फ़ौजें भी काम आईं और ये ख़ुद भी मारा गया और इस तरह से ख़ुदा के बंदे को सताने का अल्लाह ताला ने इससे इंतकाम लिया और फतह के फ़ौर बाद सुल्तान शहाबुद्दीन ग़ौरी के लश्कर के हजारहा लोगों ने इस्लाम कबूल किया इतने लोग हो गए इस्लाम कबूल करने वाले के थे नबे लाख बुध परस्तों को दाखिले दायरा इस्लाम किया हज़रत ख्वाजा जी ने जी हाँ इसी सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी के नाम पर हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान में जो एटमी मिसाइल प्रोग्राम है उसका नाम गौरी मिसाइल रखा गया है और ख़ुद एटमी साइंसदान माया नाज़ पाकिस्तान के डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान भी गौरी ही कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ तक मुझे मालूम है एक तरफ, एक तरफ तो ख़ुदा की मखलूक लाखों की तदाद में मखलूक आपसे फैज़ियाब हो रही थी और दूसरी तरफ आपका अपना जो तर्ज़ ज़िंदगी था वो वही था फकीरों वाला ख़ुदा के फकीर जो होते हैं ख़ुदा के दुरवेश जो होते हैं पेवंद लगे कपड़े थे और बिल्कुल मामूली ग़ा थी और इस तरह से कुफ्रिस्तान की सरज़मीन हिंदुस्तान में मशरक़ मग़रब में आपने इस्लाम के चराग जलाए इल्म मार्फत को इल्म मारफ़त को चार सू फैलाया और तमाम उम्र अम्र बिलमूफ़ और नहीं है अनिल मुनकर का फरीज़ा अंजाम दिया और फिर छः राजब छः सौ तैतीस हिजरी बारह सौ छत्तीस ईस्वी को परवरदिगार आलम ने आपको अपने बाग अदन की रिहाइश के लिए मंतखब कर लिया आपके पैरोकारों में सिर्फ मुसलमान नहीं हैं इस वक्त पूरी दुनिया से आपके मतदिन जाते हैं आपके उर्स पर और सिख हिंदू ईसाई उस नूर बरसाती फ़िज़ा से फैज़ियाब होते हैं आज भी जो मज़ार अनवार से बरसती पर अनवार बरसती है परवर दिगार आलम की जानब से आपने अपनी वसीयत में लिख दिया था एक शेर लिखा था वो फ़ारसी में है जो मुझे नहीं आता है उसके माने हैं करबला में मेरे अजदाद पानी के मोहताज न थे लेकिन उन्होंने दीन की खातिर प्यासे गले कटवा दिए और इस तरह से आप दुनिया से पर्दा कर लेने के बावजूद आज भी आपका मज़ार मुबारक किस तरह से मर जाए खलाय को आम है यह आप ख़ुद देख सकते हैं अजमेर शरीफ में ये अलिया दीन जो हैं गुज़रे हैं और आज भी जो हैं अगर हम इनकी सहबत से फैजियाब होना चाहें तो इनका आस्ताना हमेशा खुला रहता है कभी इनके यहाँ जाने में तामुल ना कीजिए चाहे उनको गुजरे हुए हज़ार बरस क्यों ना गुज़र गए हों लेकिन वो जागते रहते हैं खुदा की मखलूक़ की खातिर और उनकी आज भी मदद करते हैं अगर वो मदद चाहें तो खुदा बंद करीम हम सबको को तोफ़ी क़ता फ़रमाए कि हम उसके परवरदिगार आलम के नेक बंदों के नक्शे कदम पे चलने की कोशिश करें और ख़ुदा की मखलूक़ को अपने अखलाक से अपना गिरविदा बनाएं क्योंकि उसको अखलाक बहुत पसंद है अच्छा अखलाक और इसके साथ तो मैं आप दुआ देती हूँ कि परवरदिगार आलम आपके आंगनों में रोशनी और सुकून का दौर दौरा रखे आपकी औलाद फले फूले शो आबाद रहे आमीन सुम आमीन ख़ुदा हाफ नासर फी अमान अल्ला